वेलकम बैक फ्रेंड्स टू द जीएस प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज है 18 जुलाई और 18 जुलाई की करंट अफेयर में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आप आज की वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां पर पीडीएफ लिंक पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो के लास्ट में आपको करंट अफेयर की क्विज का क्वेश्चन मिलेगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। और आप सभी लोग उस करंट अफेयर की क्विज का आंसर अवश्य दिया करिए जिससे कि आपकी तैयारी में एक तरह से और भी इंप्रूवमेंट होता है। तो आप पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज का पहला क्वेश्चन है, किस राज्य में देश का पहला कौशल प्रशिक्षण केंद्र स्थापित होगा? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ओडिशा राज्य में देश का पहला कौशल प्रशिक्षण केंद्र स्थापित होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो देखिए केंद्रीय विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने हाल ही में घोषणा की है कि केंद्र देश में कुशल जनशक्ति की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए प्रत्येक राज्य में एक राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान यानी एनएसटीआई स्थापित करने की योजना बना रहा है। और उन्होंने हाल ही में देश के जो पहले कौशल प्रशिक्षण संस्थान की जो नींव रखी है वो उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में रखी है। तो यहाँ पर उड़ीसा की बात की गई है। तो देखिए ये है मैप। तो देखिए आपके लिए मैप बहुत ही अनिवार्य है, इसीलिए मैं हर वीडियो में आपको जिस राज्य या देश की बात आती है तो आपके लिए मैप से आपको समझाता हूं जिससे कि आपकी जीके और भी इंप्रूव होती रहे। तो देखिए ये है मैप। इसमें ये देखिए उड़ीसा है और उड़ीसा की राजधानी है यहाँ पर भुवनेश्वर। और उड़ीसा के वर्तमान में सीएम है नवीन पटनायक और उड़ीसा के जो गवर्नर हैं वो गणेशी लाल हैं। ठीक है, अब देखिए उड़ीसा से और आपको एक्स्ट्रा फैक्ट पता होना चाहिए। जैसे उड़ीसा की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल सन 1936 को हुई थी। और उड़ीसा की लोकसभा से कुल 21 सीटें हैं और वहां की राज्यसभा से कुल 10 सीटें हैं और उड़ीसा की विधानसभा में कुल 147 सीटें हैं। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ ही साथ एक क्वेश्चन और भी बनता है कि भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो उड़ीसा में ही है। तो आपको उड़ीसा के बारे में इतने फैक्ट पता होना चाहिए। आज से आपके लिए मैंने एक बहुत ही नया काम शुरू किया है। देखिए आज से हम आपके लिए वीडियो को लाइक करने का एक टारगेट रख रहे हैं और ये जो टारगेट है वो आप सभी की मदद से ही पूरा होगा। तो आज हमने टारगेट रखा है कि इस वीडियो को लगभग 40,000 से 50,000 लोग देखते हैं तो इसमें कम से कम आज की वीडियो में 8,000 लाइक होना चाहिए। तो ये 8,000 लाइक को लाइक करने के लिए प्लीज आप सभी लोग पूरा करने में मदद कीजिए जिससे कि हमको भी प्रोत्साहन मिलेगा। तो प्लीज इसको जो है टारगेट को पूरा करने में मदद करें। तो चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर है, प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ब्स के अनुसार वर्ष 2018 की सेलिब्रिटी 100 मनोरंजक की सूची में प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो देखिए प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ब्स के अनुसार वर्ष 2018 की सेलिब्रिटी 100 मनोरंजक की सूची में प्रथम स्थान फ्लाइड मैवेदर को प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो देखिए फ्लाइड मैवेदर कौन है? तो देखिए फ्लाइड मैवेदर एक बॉक्सर है यानी कि मुक्केबाज है और फोर्ब्स की 20वीं वार्षिक सेलिब्रिटी रैंकिंग में दुनिया के सबसे अधिक भुगतान करने वाली हस्तियों में ये पहले स्थान पर है। यानी कि सबसे अधिक इनको रेवेन्यू होती है, सबसे अधिक आय होती है और ये दुनिया के टॉप 100 मनोरंजक यानी कि जिनसे एंटरटेनमेंट होता है तो उनकी सूची में पहले स्थान पर है। और इनकी जो कमाई है वो 285 मिलियन डॉलर है, अमेरिकी डॉलर है। जबकि इस सूची में जो भारत की बात करें तो देखिए भारत की तरफ से अक्षय कुमार का इस सूची में 76वां स्थान है और सलमान खान का इस सूची में 82वां स्थान है। ये भी आप ध्यान रखेंगे भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब यहाँ पर देखिए प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ब्स की बात की गई है तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ब्स है वो किस देश से जारी होती है। तो देखिए ये अमेरिकन बिजनेस मैगजीन है यानी कि अमेरिका की एक बिजनेस पत्रिका है और इसकी स्थापना सन 1917 में हुई थी। ये भी आप ध्यान रखेंगे। और इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। ठीक है, आप इस चीज को ध्यान रखेंगे। और आपके लिए एक नया काम आज ये भी हुआ है कि इस चैनल का जो टेलीग्राम ग्रुप है वो भी मैंने क्रिएट कर दिया है। तो ये टेलीग्राम ग्रुप इसलिए क्रिएट किया गया है कि आप सभी लोग टेलीग्राम से जुड़कर जिस भी सब्जेक्ट की हम पीडीएफ
अपलोड करते हैं तो टेलीग्राम से भी आप कर सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप से आपको कई एजुकेशनल मटेरियल भी मिलते रहेंगे और इतिहास, भूगोल या भारतीय संविधान से संबंधित या साइंस से संबंधित जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूं, जो भी भविष्य में अपलोड करूंगा, तो उसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाया करेगी। तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां पर टेलीग्राम ग्रुप की मैंने लिंक रखी है, तो उस पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और दूसरा तरीका यही है कि आप टेलीग्राम जो एप्स है आपका, उसमें इस चैनल का नाम द जीएस प्लेटफॉर्म, ठीक है, द जीएस प्लेटफॉर्म सर्च करिए और इस सर्च के बाद आपको जीएस प्लेटफॉर्म का टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, तो वहां पर आप ज्वाइन कर लीजिए। तो दो तरीके हैं, या तो आप द जीएस प्लेटफॉर्म लिखकर सर्च कर लीजिए या लिंक पर क्लिक करके आप वहां पर पहुंच सकते हैं। तो आप इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि एक नई शुरुआत है और आप इसमें जो है सहयोग कीजिए। तो ये आपका दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा। हाल ही में आयुष राष्ट्रीय संस्थानों के प्रमुखों के सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? तो देखिए, हाल ही में भारत के जो मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर, ऑप्शन यहां पर सी सही हो जाएगा, प्रकाश जावड़ेकर ने आयुष राष्ट्रीय संस्थानों के प्रमुखों के सम्मेलन का हाल ही में उद्घाटन किया है। तो इसका उद्घाटन मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और आयुष के लिए राज्य मंत्री जो स्वतंत्र प्रभार है श्री यशो नाइक ने मिलकर किया है। और आयुष के सहयोगी उद्यमों के लिए भारतीय खेल प्राधिकरण, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, इन दोनों ने हाथ मिलाकर एमओयू पर हस्ताक्षर किए। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। तो अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान यानी AIIA ने नई दिल्ली में, कहां पर? नई दिल्ली में राष्ट्रीय संस्थान आयुष के प्रमुखों की 2 दिवसीय सम्मेलन पर इसका आयोजन किया गया था। ठीक है, तो आप इस चीज को ध्यान रखेंगे। तो देखिए, तीसरे क्वेश्चन में एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा है वो यूनानी, सिद्ध और होम्योपैथी आयुष AYUSH का एक शॉर्ट फॉर्म है। तो आपका तीसरा क्वेश्चन यहां पर कंप्लीट हुआ। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा। किस महिला पहलवान ने हाल ही में स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स में स्वर्ण पदक जीता है? तो देखिए, हाल ही में विनेश फोगट ने स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स में स्वर्ण पदक जीता है। तो यहां पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो महिला पहलवान विनेश फोगट ने मैड्रिड में, जो स्पेन का शहर है मैड्रिड, वहां पर स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स में स्वर्ण पदक जीता है और उन्होंने महिलाओं की 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल श्रेणी में खिताब जीतने के लिए उन्होंने ये पूरा टूर्नामेंट जीत लिया है। और 23 वर्षीय भारतीय महिला पहलवान ने फाइनल में कनाडा की नताशा फॉक्स को, जो ऑप्शन बी में लिखी हुई है नताशा फॉक्स, इनको उन्होंने हराया है। ये भी आप ध्यान रखेंगे। तो विनेश ने तकनीकी श्रेष्ठता के साथ ये पूरा मैच जीत लिया। तो यहां पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब देखिए, यहां पर स्पेन की बात की गई क्योंकि ये जो पूरा टूर्नामेंट है वो स्पेन देश में हुआ है। तो देखिए, ये मैप स्पेन का, और ये स्पेन एक यूरोप महाद्वीप का देश है जिसकी राजधानी मैड्रिड है। स्पेन के वर्तमान में पीएम कौन है? तो वहां के वर्तमान में पीएम है मारियानो राहोई। और यहाँ की मुद्रा क्या है? तो देखिए, स्पेन की जो मुद्रा है यूरो मुद्रा है, जो कि कई देशों की मुद्रा है। ठीक है, तो आप ये आपका चौथा क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5वां। भूषण स्टील लिमिटेड के नए अध्यक्ष कौन बने? तो देखिए, हाल ही में टाटा स्टील लिमिटेड द्वारा एक अधिकृत कंपनी है जिसका नाम है भूषण स्टील लिमिटेड। ठीक है, किसके द्वारा अधिकृत है? टाटा स्टील लिमिटेड के द्वारा। तो इस भूषण स्टील लिमिटेड ने कंपनी के अध्यक्ष और गैर कार्यकारी अतिरिक्त निदेशक के रूप में टीवी नरेंद्रन के रूप में इनकी नियुक्ति की है। तो यहां पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो टीवी नरेंद्रन भूषण स्टील लिमिटेड के नए अध्यक्ष बने हैं। तो टाटा स्टील के जो सीईओ और प्रबंध निदेशक हैं नरेंद्र, खनन उद्योग में 30 से अधिक वर्षों का जो अनुभव भी रखते हैं। और टाटा स्टील ने भूषण स्टील में 35,200 करोड़ रुपए की रेजोल्यूशन परियोजना के अनुसार नियंत्रण में हिस्सेदारी की है। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि दोनों एक तरह से टाई अप हुई है कंपनियां। तो यहां पर ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6वां। हाल ही में संगीत कलानिधि पुरस्कार के लिए किसका चयन किया गया? तो ये देखिए, पुरस्कार है और आगे आने वाली एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, हाल ही में अरोड़ा साई राम का चयन संगीत कलानिधि पुरस्कार के लिए किया गया है। तो यहां पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि संगीत अकादमी के इस वर्ष के संगीत कलानिधि पुरस्कार के लिए कर्नाटक की गायिका, ये कहां की है? कर्नाटक की गायिका है, अरोड़ा साई राम का चयन किया गया है। तो वयोवृद्ध मंगलम कलाकार थंजावुर और रामदास को संगीत कला आचार्य के लिए पुरस्कार के लिए चुना गया है।
लेकिन यहाँ पर संगीत कला निधि पुरस्कार की बात की गई तो अरुणा साईराम इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो 1 जनवरी 2019 को संगीत समारोह सदाफ में संगीत कला निधि और अन्य संगीत पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। तो ये जो पुरस्कार है चयन किया गया अभी हाल ही में, लेकिन पुरस्कार कब प्रदान किया जाएगा, ये 2019 यानी कि अगली वर्ष प्रदान किया जाएगा। तो आप ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7वां। कौन सा देश इस वर्ष के अंत में विश्वव्यापी संचार सेवाएं प्रदान करने के लिए 300 उपग्रहों को लॉन्च करेगा? तो देखिए 300 उपग्रह एक साथ लॉन्च करना एक बहुत ही बड़ा कीर्तिमान है। तो इसका जो राइट आंसर है, चीन देश इस वर्ष के अंत में विश्वव्यापी संचार सेवाएं प्रदान करने के लिए 300 उपग्रहों को लॉन्च करेगा। तो ये आप ध्यान रखेंगे। तो 300 उपग्रह सारणी में जो पहला है, जिसे होंगयांग नक्षत्र के रूप में जाना जाता है, वो इस वर्ष के अंत तक लॉन्च किया जाएगा। तो चीन पहले ही अमेरिका की ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम का मुकाबला करने के लिए अपने देश में भी बीडीएस विकसित कर रहा है, ठीक है, यानी कि वीडियो नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम बीडीएस विकसित कर रहा है, जिससे कि अमेरिका और चीन में काफी प्रतिस्पर्धा होने की संभावना है। तो यहां पर देखिए चीन देश की बात की गई है। तो देखिए स्क्रीन पर ये है आपके सामने चीन का मैप और चीन की राजधानी है बीजिंग। यहाँ की जो राष्ट्रपति है उनका क्या नाम है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। तो देखिए इसका आंसर है शी जिनपिंग, चीन की राष्ट्रपति है। और यहाँ की मुद्रा क्या है, तो देखिए यहाँ की मुद्रा रेनमिन भी है और दूसरा इसका नाम युआन भी है। चीन की मुद्रा का नाम युआन भी है। और चीन का बड़ा शहर की बात करें तो चीन का सबसे बड़ा शहर है संघाई। तो आपके 7वें क्वेश्चन से इतनी आपको जानकारी मिल जाती है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8वां। किस राज्य सरकार ने हाल ही में विरासत मंत्रिमंडल का गठन किया है? तो देखिए हाल ही में ओडिशा सरकार ने हाल ही में विरासत मंत्रिमंडल का गठन किया है। तो यहां पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो ओडिशा सरकार ने ओडिशा के इतिहास और संस्कृति को संरक्षित करने के लिए मुख्यमंत्री नवीन पटनायक की अध्यक्षता में विरासत मंत्रिमंडल का गठन किया है। तो इसमें जो है मुख्यमंत्री सहित कुल कितने सदस्य शामिल होंगे, 8 सदस्य शामिल होंगे। और इसमें जो है उड़िया भाषा साहित्य संस्कृति विभाग के सचिव के संयोजक भी रहेंगे और उड़ीसा की जो साहित्य और संस्कृति है उसको बढ़ाने का कार्य करेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9वां। किस मंत्री ने हाल ही में पहली समुद्री पर्यटन सेवा मुंबई बाली समुद्री पर्यटन मार्ग के प्रस्ताव की घोषणा की है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने। यहां पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो नितिन गडकरी ने हाल ही में मुंबई वाली समुद्र पर्यटन मार्ग के प्रस्ताव की घोषणा की है। तो केंद्रीय जो सड़क मंत्री हैं इन्होंने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कोचीन और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के माध्यम से मुंबई से इंडोनेशिया के बाली द्वीप समूह तक एक समुद्री पर्यटन मार्ग की घोषणा की है। तो मुंबई से बाली तक जाएगा। मुंबई भारत का एक हिस्सा है और बाली कहां पर है, ये इंडोनेशिया तक है। तो यहां पर एक पर्यटन का विकास किया जाएगा। और नितिन गडकरी ने यह भी कहा है कि मुंबई गोवा राजमार्ग को चौड़ा करने के लिए मार्च 2019 तक का ये जो काम है वो पूरा हो जाएगा। और मुंबई गोवा के बीच समुद्री पर्यटन सेवा का जो संचालन वो सितंबर 2018 के बीच में शुरू होने की संभावना है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10वां। फीफा विश्व कप 2018 में सर्वश्रेष्ठ युवा खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हालांकि फीफा से संबंधित एक क्वेश्चन कल की वीडियो में डिस्कस किया जा चुका है, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट बनता है, तो वो आपके सामने है। तो इसका जो राइट आंसर है, फीफा विश्व कप 2018 में सर्वश्रेष्ठ युवा खिलाड़ी के रूप में किलियन एम्बाप्पे ने टूर्नामेंट में ये पुरस्कार जीता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो किलियन एम्बाप्पे सबसे युवा खिलाड़ी रहे हैं और ये कहाँ के हैं, ये फ्रांस के खिलाड़ी हैं। और बाकी की जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपको पता ही होगी कि फीफा है, ये फुटबॉल की संस्था है। फीफा विश्व कप 4 वर्ष के अंतराल में आयोजित किया जाता है और इस वर्ष जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था वो रूस में हुआ था और इसके विजेता रहे हैं फ्रांस, जिसने दूसरी बार ये विश्व कप जीता है। और उसने किसको पराजित करके जीता है, क्रोएशिया देश को, ये उपविजेता रहा है, ठीक है। और गोल्डन बॉल और गोल्डन बूट का जो पुरस्कार है वो तो आपको पता ही होगा कि इंग्लैंड के हैरी केन ने गोल्डन बूट जीता है और क्रोएशिया के लुका मॉन्ड्रिक ने गोल्डन बॉल का पुरस्कार जीता है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ये आपका फीफा से क्वेश्चन तो अगले एग्जाम में बनना ही है क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ा आयोजन है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11वां। रविशंकर प्रसाद ने किस राज्य में हाल ही में गोवा आईटी नीति 2018 का अनावरण किया? तो यहां पर देखिए स्पष्ट सी बात है कि गोवा आईटी नीति 2018 का अनावरण किया गया है, तो गोवा राज्य में ही किया गया है। तो यहां पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने गोवा आईटी नीति 2018 का हाल ही में अनावरण किया है।
तो उनका कहना है कि नई प्रौद्योगिकी से यानी कि नई टेक्नोलॉजी से नौकरियां कम नहीं हो रही हैं, बल्कि इससे अधिक नौकरियां उत्पन्न हो रही हैं, ऐसा उनका कहना है। तो रविशंकर प्रसाद ने 15 जुलाई को गोवा सूचना प्रौद्योगिकी नीति 2018 का हाल ही में अनावरण किया है। तो गोवा कैबिनेट ने हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी नीति 2018 को मंजूरी दे दी है, जो अगले 5 वर्षों में रिवर्स माइग्रेशन और लगभग 10,000 नौकरियों के निर्माण पर केंद्रित रहेगा। रिवर्स माइग्रेशन का मतलब यह है कि जो प्रवास होता है, एक राज्य को छोड़कर दूसरे जगहों पर जो लोग नौकरी करने के लिए जाते हैं, उसकी जो रफ्तार है वो कम होगी, लोग अपने ही राज्य में रोजगार पा सकेंगे और साथ ही साथ 10,000 नई नौकरियों के निर्माण पर की बात की गई है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए गोवा की बात की गई है, तो देखिए ये है गोवा का मैप। ठीक है, और गोवा की राजधानी है पणजी। यहाँ के जो सीएम है वो है मनोहर पार्रिकर, और गोवा के वर्तमान में गोवा के जो गवर्नर हैं वो है मृदुला सिन्हा। ठीक है, गोवा की गवर्नर कौन है? मृदुला सिन्हा। और लोकसभा से गोवा की कुल 2 सीटें हैं, राज्यसभा से कुल 1 सीटें हैं, जबकि गोवा की विधानसभा में कुल 40 सीटें हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और एक क्वेश्चन और बनता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? तो गोवा सबसे छोटा राज्य है जो क्षेत्रफल की दृष्टि से है, जबकि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? तो सिक्किम राज्य जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है। तो आपको गोवा के बारे में इतनी इंफॉर्मेशन तो पता होना ही चाहिए। आगे देखते हैं इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन। हाल ही में अखिल भारतीय सीनियर गोल्फ चैंपियनशिप किसने जीती? तो इसका जो राइट आंसर है, हाल ही में अखिल भारतीय सीनियर गोल्फ चैंपियनशिप ऋषि नारायण ने जीती है। तो यहां पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन यहां पर डी सही हो जाएगा। तो एशियाई खेलों के जो पूर्व स्वर्ण पदक विजेता हैं ऋषि नारायण, उन्होंने भारतीय गोल्फ यूनियन की 48वीं वार्षिक अखिल भारतीय सीनियर गोल्फ चैंपियनशिप में सडन डेथ शूटआउट में 3 बार के विजेता गंगेश खेतान को पराजित किया है। जो ऑप्शन बी में लिखे हुए इनको पराजित किया है। तो हाल ही में टूर्नामेंट में रिकॉर्ड 120 सीनियर गोल्फर 50 साल या इससे अधिक उम्र में हाल ही में हिस्सा भी लिया गया है। तो यहाँ पर देखिए जो 12वां क्वेश्चन है आपका कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं कल की क्विज का आंसर। तो कल आपसे पूछा गया था भारतीय किस राज्य में पशुओं को कानूनी व्यक्ति घोषित किया गया? तो आंसर है उत्तराखंड। इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आप सभी ने इसका उत्तर दिया है, तो आप कमेंट जरूर किया करेंगे सभी लोग, जिससे कि हमें प्रोत्साहन मिलता है और सभी कमेंट को यहाँ पर देखा जाता है। तो आज की क्विज का सवाल है, विश्व के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आगे आने वाली एग्जाम के लिए। तो अगर आपको इसका आंसर आता है और अगर आपने पिछली वीडियोस को देखा है तो आप निश्चित रूप से इसका आंसर जानते होंगे। तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप प्लीज कमेंट जरूर कीजिए कि विश्व के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने। तो आपके कमेंट की हमें प्रतीक्षा रहेगी। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि अभी हाल ही में मैंने आपको टारगेट दिया है कि आप सभी की मदद से 8000 लाइक का जो टारगेट है इस वीडियो का कंप्लीट होना है। तो आप सभी इसमें मदद कीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और वीडियो को अपने किसी फेसबुक या व्हाट्सएप के एजुकेशनल ग्रुप में इसको शेयर जरूर कीजिए। तो अगर आपने अभी तक हिस्ट्री की वीडियो नहीं देखी है गुप्त वंश की, तो आप इसको देख सकते हैं इंड स्क्रीन पर। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।